बस फिर आप क्या हैं, बस फिर मैं इधर से आ जाऊँगा, आपको ला के ये दे दूँगा। ये चाबी छत को दिक्कत। तो इस तरह से 4 चक्कर लगेंगे ना। मैं आऊँगा, मैं चाबी दे दूँगा, फिर मैं वापस चला जाऊँगा। गाड़ी तो अभी नहीं आती, गाड़ी को तो क्या है, ये क्या है, मैं टैक्सी में बैठा क्या। बस मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ। क्या उसकी चाबी भी मेरे पास है ना।